हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधांशु। आप देख रहे हैं टेक्निकल लिपोक्सी यूट्यूब चैनल। ये देखिए फ्रेंड्स, जो कि हाथी का टॉर्च मैंने एक तो खोला है और यहाँ पर देखिए मैंने जो को यहाँ पर लगा दिया है। अब मैं क्या करूँगी ना, इसको यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें इसको लगा देने। यहाँ पर देखिए मैंने इसको यहाँ पर लगा दिया, तो यहाँ पर डायरेक्ट जो कि इसका इंडिकेटर है फ्रेंड्स, इस वाला का जो कि इंडिकेटर है, इंडिकेटर जल रहा है। और जो कि यहाँ पर आईसी है, ये आईसी ख़राब हो गया है क्योंकि फ्रेंड्स ये टॉर्च है जो कि चार्ज ज़्यादा बिठा देने से इसका जो कि आईसी है, आईसी शॉर्ट हो गया है। तो हमें क्या करेंगे ना, इस आईसी को हमें रिमूव कर देंगे। ये वाला आईसी को देखिए, ये वाला देखिए आईसी को हमें रिमूव कर देंगे और एक ठो आईसी यहाँ पर लगा देंगे। उसका नंबर फ्रेंड्स नहीं है। उसका नंबर जानने के लिए फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दीजिए। थैंक यू।